हाय फ्रेंड्स, आज हम इस फ़ैन को खोल के देखेंगे। ये फ़ैन एससीसी है। इस फ़ैन का क्या प्रॉब्लम है इसको खोल के देखेंगे। और ये कल जो ये बनाया था उसको ये यहाँ पर फिटिंग करेंगे। इसको यहाँ पर लगाएंगे। इसको फिटिंग करके चला कर देखेंगे। अभी ये इसको खोल के देखते हैं इसका क्या प्रॉब्लम है। ये देखिए, ये खोल रहा हूँ। इसको खोलना पड़ेगा अभी। पहले कनेक्शन तो खोलते हैं। फ्रेंड्स, ये फ़ैन का जो कोयल था वो यहाँ पर जल गया है। अभी यह जल गया है। इसको बनाना पड़ेगा। ये आज हम नहीं बनाएंगे, कल बनाएंगे। आज इसको फिटिंग करते हैं। इस फैन को फिटिंग करते हैं, फिट करेंगे इसको। इसका तो ग्रीस है, वो ख़राब हो गया है। ये ग्रीस हम इसमें नया ग्रीस डालेंगे। उसके बाद कॉइल को फिटिंग करेंगे। গৰম লাগে সেইখিনি। এজন মানুহৰ কাৰণে তাতকৈ সৰু পায় নহয় ন। দোকান চোকান খুলিলে মই আনিম ন, মোটাকৈ লৈ ল'বি। আনিলেও হয় ফেন।
ইউটিউবত ভিডিঅ' বনালে পইচা পায় হয়নে সেইকাৰণে দিছে